स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक्निकल दिलसाद में। और आज इस वीडियो में आपको व्हाट्सएप की ऑल नोटिफिकेशन सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं। अगर आप सोच रहे होंगे हम तो व्हाट्सएप की ऑल नोटिफिकेशन सेटिंग के बारे में पहले से ही जानते हैं, आप सोच रहे होंगे हमारे व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो आप उसे खुद ही ठीक कर लोगे, लेकिन शायद आप ऐसा कर पाए क्योंकि अब 2023 में व्हाट्सएप की जो नोटिफिकेशन सेटिंग है वो पूरी चेंज हो चुकी है। नया तरीका क्या है, व्हाट्सएप की ऑल नोटिफिकेशन सेटिंग फिक्स कैसे करते हैं, ये आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो आगे बहुत ही मजेदार होने वाला है, वीडियो में आपको बहुत ही मजा आने वाला है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। तो हम सबसे पहले व्हाट्सएप ऐप की सेटिंग के बारे में जान लेते हैं। 2023 में व्हाट्सएप ऐप की सेटिंग अब कैसी है। अब यहाँ पर हम सबसे पहले व्हाट्सएप ऐप को ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमारे सामने व्हाट्सएप ऐप का इंटरफेस कुछ इस तरह से आ चुका है। जैसे कि आपको पता है, आपको व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन सेटिंग करने के लिए यहाँ पर 3 डॉट पर टच करना होता है। जैसे ही हम यहाँ पर 3 डॉट पर टच करते हैं तो यहाँ पर हमें ऑलरेडी सेटिंग का फीचर मिल जाता है। तो ये तो मुझे पता है, आप लोग जानते ही हैं। तो हम यहाँ पर सेटिंग पर टच कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर हल्का सा नीचे स्क्रॉल करने पर नोटिफिकेशन पर क्लिक करना होता है। लेकिन मुझे पता है आप में से ज्यादातर लोगों को पता है नोटिफिकेशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन सेटिंग ओपन हो जाती है। लेकिन वीडियो में मजा आगे आने वाला है, वीडियो में कमाल की जानकारी आपको आगे मिलने वाली है। तो हम यहाँ पर अब सबसे पहले नोटिफिकेशन पर टच करते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। जैसे कि मुझे पता है आप में से कुछ लोगों को पहले ही इस सेटिंग के बारे में पता होगा। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले कन्वर्सेशन टोन का फीचर दिया गया है। अगर यहाँ पर ये फीचर ऑन रहता है तो ऐसे में आपकी जो नोटिफिकेशन साउंड है वो बिल्कुल सही प्रॉपरली वर्क करती है। जब आपको कोई मैसेज भेजता है तो उसकी भी आपको साउंड आती है, और जब आपको कोई वीडियो कॉल करता है तब आपको उसकी भी रिंगटोन सुनाई देती है, या फिर आपको व्हाट्सएप पर कोई नॉर्मल कॉल करता है उसकी भी आपको यहाँ पर आवाज सुनाई देती है। लेकिन मजेदार बात इसमें यह है, अगर आप यहाँ पर इसे ऑफ कर देते हैं तो ऐसे में अगर आपको कोई मैसेज भेजेगा या कॉल करेगा या फिर वीडियो कॉल करेगा तो ऐसे में आपको कोई भी साउंड सुनाई नहीं देगा। तो ये आप पर निर्भर करता है, जब आपको कॉल, मैसेज या फिर वीडियो कॉल करता है तो आप उसका साउंड सुनना चाहते हैं या नहीं। अगर आप साउंड नहीं सुनना चाहते तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर इसे ऑफ रहने दे सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं आपको जो भी मैसेज आए या फिर वीडियो कॉल आए उसका मैसेज आपको सुनाई दे तो आपको सिंपल यहाँ पर इसे ऑन कर देना है। अब ऐसे में जो भी आपको वीडियो कॉल करेगा, मैसेज करेगा तो उसकी साउंड आपको सुनाई देगी। ये तो था यहाँ पर जो कन्वर्सेशन टोन का फीचर है। अब इससे नीचे आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मैसेज सेटिंग दी गई है, और मैसेज सेटिंग के नीचे आपको यहाँ पर ग्रुप सेटिंग दी गई है, और सबसे नीचे आपको यहाँ पर कॉल सेटिंग दी गई है। यहाँ पर अगर आपने मैसेज सेटिंग को समझ लिया तो आप यहाँ पर ये जो ग्रुप की सेटिंग है ये अपने आप कर सकते हैं। ये नीचे की जो सेटिंग है इसे आपको समझने की जरूरत नहीं है, आपको केवल यहाँ पर मैसेज की सेटिंग को समझना है। और अब आपको वीडियो में गौर करने की जरूरत है। अब यहाँ पर जो वीडियो में मैं बात करूंगा वो बिल्कुल इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए वीडियो को अब आगे ध्यान से देखना, आगे वीडियो और भी ज्यादा मजेदार होने वाला है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन टोन का फीचर दिखाई देगा। अगर आप यहाँ पर टच करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर डिफॉल्ट रिंगटोन सिलेक्ट होती है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप में मैसेज का टोन कोई और बदलना चाहते हैं, कोई और टोन आप मैसेज की लगाना चाहते हैं तो आपको नीचे यहाँ पर अलग अलग ऑप्शन दिए गए हैं। आप यहाँ पर अपनी मनपसंद टोन लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपको इनमें से कोई भी टोन पसंद नहीं आती तो सबसे नीचे यहाँ पर आपको एक फीचर दिया गया है, ऐड नोटिफिकेशन। अगर आप यहाँ पर टच करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर आपकी जो फाइल मैनेजर है वो ओपन हो जाएगी। आप अपने मोबाइल के फाइल मैनेजर से जो गाना या फिर कोई कॉलर ट्यून आपके मोबाइल में है वो लगा सकते हैं। आप अपने नाम की भी कॉलर ट्यून लगाने के बाद यहाँ पर व्हाट्सएप मैसेज नोटिफिकेशन टोन में लगा सकते हैं। अभी के लिए हम यहाँ से बैक कर लेते हैं क्योंकि हमें यहाँ पर कोई भी टोन अभी इसमें नहीं लगानी है। जो डिफॉल्ट मैसेज टोन है वो हम यहाँ पर रहने देते हैं। अब हम यहाँ से बैक कर लेते हैं, और यहाँ पर जो अगली सेटिंग है वो है यहाँ पर वाइब्रेशन। वाइब्रेशन पर अगर आप यहाँ पर टच करते हैं तो आपको यहाँ पर 4 ऑप्शन मिल जाते हैं। 4 ऑप्शन में आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या है, ऑफ, डिफॉल्ट, शॉर्ट या फिर लॉन्ग। आपको जब कोई मैसेज भेजता है उस समय जो वाइब्रेशन होती है, अगर आप उस वाइब्रेशन को ऑफ करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऑफ पर टच करना है। अब ऐसे में जब आपको कोई मैसेज आएगा तो आपके फोन में वाइब्रेशन नहीं होगी, और अगर आप चाहते हैं आपके फोन में वाइब्रेशन हो तो किस टाइप से हो ये सेटिंग आप यहाँ पर कर सकते हैं। डिफॉल्ट सेटिंग आप चाहते हैं तो यहाँ पर डिफॉल्ट पर आप रहने दे सकते हैं। आप शॉर्ट वाइब्रेशन चाहते हैं तो यहाँ पर शॉर्ट पर आप टच कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं ज्यादा देर तक आपके फोन में वाइब्रेशन हो तो आप यहाँ पर लॉन्ग पर टच कर सकते हैं। अब ये तो थी वाइब्रेशन सेटिंग। आगे यहाँ पर और भी मजेदार सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ। और नीचे यहाँ पर आपको लाइट का फीचर दिया गया है। जब आपके व्हाट्सएप पर कोई मैसेज आता है तो आप किस तरह की लाइट चाहते हैं, यहाँ पर आपको वो सेटिंग दी गई है। रेड, येलो, ग्रीन, आपको जो कलर पसंद हो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी के लिए यहाँ पर मैं जो व्हाइट कलर है उसे ही रहने देता हूँ। नीचे की तरफ आपको यहाँ पर कुछ और इसमें एडवांस सेटिंग दी गई है, जैसे कि यूज हाई प्रोपर्टी नोटिफिकेशन, और यहाँ पर है रिएक्शन नोटिफिकेशन। जो सेटिंग मैंने आपको बताई है मैसेज की, जो नीचे
सेटिंग है ग्रुप सेटिंग, वो भी कुछ इसी तरह काम करती है। जैसे कि आप यहाँ पर नोटिफिकेशन टोन देख सकते हैं, वाइब्रेशन, ये सभी सेटिंग उसी तरह काम करती है जैसे आपकी मैसेज टोन में है। लेकिन यहाँ पर फर्क ये है, अगर आप यहाँ पर नोटिफिकेशन टोन पर टच करते हैं और ग्रुप की नोटिफिकेशन में आप अलग म्यूजिक लगा देते हैं, तो आपका जो नॉर्मल मैसेज आता है उस पर अलग टोन बजेगी, और जब आपका ग्रुप मैसेज आएगा तो उस पर अलग टोन बजेगी। व्हाट्सएप ग्रुप नोटिफिकेशन की सेटिंग आप अलग से कर सकते हैं। इससे फायदा ये होगा, आप नोटिफिकेशन साउंड से ही पहचान सकते हैं व्हाट्सएप पर आपको ग्रुप में मैसेज आया है या फिर आपको कोई नॉर्मल मैसेज आया है। अब यहाँ पर ये जो सेटिंग है हमने समझ ली है। सबसे नीचे यहाँ पर कॉल सेटिंग है। कॉल में यहाँ पर आपको रिंगटोन सेटिंग दी गई है और यहाँ पर आपको वाइब्रेशन सेटिंग दी गई है। आप चाहे तो कॉल में कोई अलग म्यूजिक यहाँ पर लगा सकते हैं। यहाँ पर रिंगटोन पर सिलेक्ट करने के बाद आप इसमें से कोई म्यूजिक लगा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर ऐड पर टच करने के बाद अपने मोबाइल के फाइल मैनेजर से भी कोई म्यूजिक चुन सकते हैं। फाइल मैनेजर से मैं अभी यहाँ पर कोई म्यूजिक नहीं लगाने वाला हूँ। और यहाँ पर ये जो व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन है, हमने यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन सेटिंग है सभी नोटिफिकेशन हमने समझ ली है। और आगे वीडियो और भी मजेदार होने वाला है, क्योंकि मैं आपको फोन की A to Z व्हाट्सएप नोटिफिकेशन सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। उससे पहले ऊपर आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन के सामने 3 डॉट का फीचर दिया गया है। अगर आप यहाँ पर इन 3 डॉट पर टच करते हैं तो यहाँ पर आपको एक फीचर दिखाई देगा, रेस्ट नोटिफिकेशन सेटिंग। अब यहाँ पर अगर आप इस फीचर पर टच करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर एक पॉपअप आ जाता है। अगर आप यहाँ पर रेस्ट पर टच कर देते हैं तो आपकी जो व्हाट्सएप नोटिफिकेशन सेटिंग है वो रेस्ट हो जाती है, पहले की तरह हो जाती है। ये फीचर इस काम आता है, अगर आपके पास ज्यादा समय नहीं है, आप जल्दी में व्हाट्सएप की सेटिंग को ठीक करना चाहते हैं, तो आपको केवल कुछ नहीं करना है, 3 डॉट पर टच करना है और यहाँ पर रेस्ट नोटिफिकेशन सेटिंग पर टच करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर रेस्ट पर टच करना है। इससे आपकी जो व्हाट्सएप नोटिफिकेशन सेटिंग है वो रेस्ट हो जाएगी, जो व्हाट्सएप के ऐप से होती है। अब हम व्हाट्सएप ऐप से बाहर आ जाते हैं और आगे अब वीडियो और भी मजेदार होने वाला है। अब यहाँ पर हम सबसे पहले अपने फोन की सेटिंग को ओपन करते हैं और हल्का सा नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर एक फीचर ढूंढना है, जिस फीचर का नाम है ऐप मैनेजमेंट। किसी किसी फोन में यहाँ पर ये फीचर ऐप नाम से भी आता है, लेकिन अब जो नए मोबाइल आ रहे हैं उनमें यहाँ पर ये फीचर ऐप मैनेजमेंट नाम से हो चुका है। आपको यहाँ पर टच करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऐप लिस्ट का फीचर मिल जाएगा। पुराने फोन में ये सेटिंग नहीं आती है, ये नया तरीका है। अगर आपके पास नया फोन है तो आपको शायद यही सेटिंग मिल सकती है। अब आपको यहाँ पर सर्च करना है और आपको यहाँ पर व्हाट्सएप सर्च करना है। जैसे आप यहाँ पर व्हाट्सएप सर्च करेंगे तो यहाँ पर व्हाट्सएप एप्लीकेशन आ जाएगा। आपको सिंपल यहाँ पर टच करना है। उसके बाद हल्का सा नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर एक सेटिंग को ढूंढना है। शायद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन सेटिंग ऊपर ही मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन पर टच करने के बाद यहाँ पर व्हाट्सएप की तमाम नोटिफिकेशन सेटिंग दी गई है। जैसे कि अगर आप यहाँ पर टच कर लेते हैं तो आपकी तमाम व्हाट्सएप नोटिफिकेशन बंद हो जाती है, चाहे वो कॉल हो, मैसेज हो या फिर वीडियो कॉल हो। यहाँ से आपकी व्हाट्सएप की तमाम नोटिफिकेशन बंद हो जाती है। हम यहाँ पर इसे चालू कर देते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं 100 बैज नोटिफिकेशन आप यहाँ पर बंद या चालू कर सकते हैं। बहुत ही मजेदार फीचर यहाँ पर दिए गए हैं जो व्हाट्सएप के ऐप फीचर में नहीं है। वो सभी फीचर आपको यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि बैनर, लॉक स्क्रीन, प्ले साउंड, वाइब्रेशन। यहाँ पर अगर आप देखेंगे चैट नोटिफिकेशन का फीचर आपको अलग से दिया गया है। नीचे की तरफ यहाँ पर अदर नोटिफिकेशन देख सकते हैं। यहाँ पर काफी सारी सेटिंग आपको नोटिफिकेशन की दी गई है। इस तरह आप यहाँ से व्हाट्सएप की ऑल नोटिफिकेशन सेटिंग को अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं चाहता तो इन सभी नोटिफिकेशन के बारे में आपको विस्तार से बता सकता था, लेकिन मेरा जो DSLR है उसकी बैटरी खत्म हो रही है, इसलिए मुझे यहीं पर वीडियो बंद करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं इस वीडियो का पार्ट 2 बनाऊं तो आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल टेक्निकल दिलसाद को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के आइकन को दबा दीजिए। और हमारी यह वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। मैं आपसे अगली वीडियो में जरूर मिलूंगा। तब तक अपना ख्याल रखिएगा।